हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सबसे बेहतरीन लव शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद है दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। मेरी जुबा पर सिर्फ तेरा ही नाम होगा, मेरी जान मेरी जुबा पर सिर्फ तेरा ही नाम होगा। ये दुनिया लाख जले हमारी मोहब्बत से, ये दुनिया लाख जले हमारी मोहब्बत से, मेरे दिल पर तो सिर्फ तेरा ही तेरा नाम होगा, मेरे दिल पर तो सिर्फ तेरा ही तेरा नाम होगा। मेरी जान